अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। मैं अपने यूट्यूब चैनल पे अपने नाजरीन को खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे और अल्लाह से दुआ है आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाजरीन, मैं आपके साथ आज जिस टिप्स या टॉपिक्स पे शेयर करना चाहूँगा या डिस्कस करना चाहूँगा वो है काली खांसी, जिसे हम वूपिंग कफ भी कहते हैं। वूपिंग क्यों कहते हैं? यानी बाज़ औक़ात ये इतना खांस खांस के आदमी के अंदर से हू की आवाज़ से निकलती है, इसलिए इसे हम वूपिंग कफ कहते हैं। इसके लिए आज से 50 साल पहले लोग गधी का दूध इस्तेमाल करते थे। आजकल तो नहीं करते, लेकिन आज से 50 साल लोग टीबी और इस काली खांसी के लिए गधी का दूध इस्तेमाल करते थे। और आजकल भी जितनी हमारी रंग गोरा करने वाली क्रीमें बन रही हैं, उसमें किसी न किसी फैक्टर के तौर पर ये गधी का दूध इस्तेमाल होता है। लेकिन आज मैं काली खांसी के लिए बहुत ही आसान, सस्ता और आम नुस्खा डिस्कस करना चाहूँगा। वो है सुर्ख मिर्च साबित। यानी सुर्ख मिर्च साबित लेनी है और उस सुर्ख मिर्च को आपने मिट्टी के बर्तन में जलाना है। सुर्ख मिर्च तासीर के लिहाज से गुद्दी उजलाती है, यानी गर्म खुश्क है। यानी क्या करती है? जिगर में तहरीक पैदा करती है, उजलात में तहलील पैदा करती है और असाब में सुकून पैदा करती है। इसकी और तो बहुत से फ़वायदे हैं, लेकिन सबसे मेन फ़ायदा इसका हैज़ा में भी है। हैज़ा में जब इंसान के पेट में ठंडक बन चुकी होती है तो हैज़ा कैफियत बन जाती है, तो उसमें अगर और कुछ ना मिले तो घर में सिर्फ सुर्ख मिर्च भी मौजूद हो तो उसको आप पिसी हुई सुर्ख मिर्च को आप पानी में थोड़ा सा नमक डाल के उसकी चटनी बनाकर मरीज़ को पिला दें, इंशाल्लाह हैज़ा में भी फ़ायदा होगा। लेकिन जिस टॉपिक पे हम डिस्कस कर रहे हैं वो है काली खांसी। तो आपने साबित सुर्ख मिर्च लेकर मिट्टी के बर्तन में उनको जला लेना है, यानी उनको राख कर लेना है। उस जली हुई सुर्ख मिर्च को आपने हस्बे ज़रूरत शहद में मिलाना है। शहद में मिलाकर मरीज़ को, खांसी वाले मरीज़ को दिन में 3 से 4 मरतबा चटा दें। इंशाल्लाह दूसरी तीसरी खुराक में ही आपको खांसी को उसको बार बार दौरे पड़ते थे, वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा। शहद भी तासीर के लिहाज से क्या है? ये तर गरम है। ये अंदरूनी और बरूनी सोजों के लिए इस्तेमाल होता है। यही वजह है कि इसे हम सीने की जलन, पेट की जलन, मैदा का दर्द, पेचिस और बदहज़मी के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा शीर ख़ार बच्चों के लिए दूध के बाद शहद से बड़ी ग़िज़ा नहीं है। शहद उनकी जिस्मानी नशो नुमा में भी बहुत अहम किरदार अदा करता है। ये वजह बच्चों की खांसी हो, ज़ुकाम हो या उनके बदहज़मी का मसला हो या उनके लिए कब्ज़ का मसला हो, तो उनको आप थोड़ा सा मूली की ला पर लगा के चटा दें। इंशाल्लाह बच्चा एक तो उसके जिस्म में क़ुव्वत मदाफ़ियत ज़्यादा होगी और दूसरा इन बीमारियों से महफूज रहेगा। मैं उम्मीद करता हूँ आप मेरी इस वीडियो को लाइक करेंगे और मेरे चैनल की हौसला अफ़ज़ाई के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और शुक्रिया का मौका देंगे।